अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैंने क्रिस्पी और टेस्टी से बांगड़ा फ्राई बनाए थे जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए थे, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ और बहुत ही जल्द बन जाने वाले बांगड़ा फ्राई आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना देख लेते हैं। तो इसके लिए मैंने अपने बांगड़ों के हिसाब से हल्दी, नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और उसी के साथ 2 चम्मच मैंने यहाँ पर चावल का आटा और उसी के साथ 2 बड़े चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर और 1 नींबू का रस लेकर इसे अच्छे से मिला लिया है। दूसरी तरफ मैंने बांगड़ों को धोकर कट कर साफ़ कर लिया था और उसे नमक और नींबू में लगाकर 1 घंटे के लिए मैरिनेट के लिए रख दिया था। जो मसाले थे उसे मैंने थोड़ा पानी डालकर एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया है और बांगड़ों के ऊपर इस तरह से लगा देंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए, या आपके पास टाइम है तो 1 घंटे के लिए मैरिनेट के लिए छोड़ देंगे। इस तरह से बनाने से आपके बांगड़े फ्राई बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो। मैंने इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ दिया था। दूसरी तरफ मैंने एक प्लेट में 3 से 4 बड़े चम्मच सूजी ली थी। सूजी में मैंने थोड़ा सा नमक डाला था। इसे अच्छे से बांगड़ों के ऊपर लपेट कर दूसरी तरफ पैन गरम करके उसमें ऑयल डालकर इसे अच्छे से दोनों तरफ उलटते पलटते क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। इसमें 7 से 10 मिनट का टाइम लग जाएगा। आप इसे मीडियम टू स्लो फ्लेम पर पकाइएगा ताकि बांगड़े अंदर से भी पक जाएँ और ऊपर से भी क्रिस्पी हो जाए। लीजिए हमारे एकदम टेस्टी और क्रिस्पी से बांगड़ा फ्राई बनकर जो तैयार है, जो खाने में तो बहुत ही टेस्टी होंगे और बनाने में बहुत ही इजी बनकर तैयार हो जाएंगे। तो आप इसे कब ट्राई करने वाले हैं? तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।